सूरज की रोशनी में नहाए छोटे से गांव विलो क्रीक में एक जवान लड़की इलारा रहती थी। इलारा एक प्रसिद्ध चित्रकार बनने का सपना देखती थी, लेकिन संदेह उसके मन पर छाया हुआ था। मुझे नहीं पता कि क्या मैं पर्याप्त हूँ। बाकी सबकी कला इतनी सुंदर लगती है, इलारा ने चिंतित और अनिश्चित होकर कहा। एक दिन गांव में एक बूढ़ा मटमैला यात्री आया जिसका नाम सिलास था। वह खुद भी एक चित्रकार था और उसकी आंखों में एक खास प्रकार की बुद्धिमत्ता चमक रही थी। युवती, यह एक अच्छा स्केच है, लेकिन तुम चिंतित लग रही हो। क्या मैं पूछ सकता हूं कि तुम्हारे मन में क्या है? सिलास ने जिज्ञासा और सौम्यता से कहा। सर, मैं एक चित्रकार बनना चाहती हूं, लेकिन मुझे डर है कि मुझ में प्रतिभा की कमी है। मैं दूसरों से तुलना करती हूं और हमेशा कम पड़ती हूं। इलारा ने ईमानदारी और असुरक्षा के साथ जवाब दिया। सिलास ने समझदारी से मुस्कुराया। प्रतिभा एक बीज मात्र है बच्ची, इसे पोषित करने की आवश्यकता होती है। तुलना खुशी का चोर है और सपनों का हत्यारा। हर कलाकार की अपनी अनोखी आवाज होती है, अपनी आवाज को तराशने पर ध्यान दो। सिलास ने जान से और प्रोत्साहन के साथ कहा। लेकिन मैं अपनी आवाज कैसे खोजूं? इलारा ने जिज्ञासु और आशावान स्वर में पूछा। अपने चारों ओर देखो। दुनिया को वैसा मत जैसी वह है, बल्कि जैसा तुम महसूस करती हो वैसा देखो। उन भावनाओं को चित्रित करो। अपने दिल को अपने हाथ की गाइड बनाओ। सिलास ने धैर्य और जानकार दृष्टि के साथ उत्तर दिया। सिलास फिर इलारा को एक छोटा चिकना पत्थर देता है। इस पत्थर को पकड़ो। जब भी संदेह आए, इसे याद रखना, सबसे सुंदर कला सबसे प्रामाणिक दिल से आती है। सिलास ने आश्वस्त और अर्थपूर्ण अंदाज में कहा। इलारा ने पत्थर को कसकर पकड़ा, एक उम्मीद की लहर महसूस की। उस दिन के बाद से इलारा ने दूसरों से अपनी तुलना करना बंद कर दिया। उसने जो महसूस किया उसे चित्रित किया। सूर्योदय की खुशी, मुरझाते फूल का दुख, बाजार की हलचल की ऊर्जा। उसकी कला गांव वालों के साथ गूंजने लगी। साल बीत गए और इलारा एक प्रतिष्ठित कलाकार बन गई, न केवल विलो क्रीक में बल्कि दूर दूर तक। उसकी पेंटिंग्स दिलों को छू गई, सपनों को प्रेरित किया और हर किसी को याद दिलाया कि सच्ची सुंदरता प्रामाणिकता में निहित है। तो याद रखना, सबसे सुंदर कला, सबसे सुंदर जीवन, सबसे प्रामाणिक दिल से आता है। अपनी अनोखी आवाज को अपनाओ और उसे गाने दो।